अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं आपका होस्ट मोहम्मद बिलाल हसन MBH मिर्ज़ा। क्या हाल है आपका, कैसे हैं? ठीक है। मैं आज आपके साथ कि आज की वीडियो में दोबारा हाज़िर हुआ हूँ। आज 24 तारीख़ है और टाइम है तकरीबन कुछ 12 के करीब का। पहले तो आज संडे का दिन है। आपको पता है कि संडे की कितनी मसरूफियात होती हैं मेरी। अभी मैंने इंशाअल्लाह ताला बाकी काफ़ी सारे काम करने हैं, घर के काम काफ़ी कर लिए हैं। बाकी यही होते हैं काम के, सब्ज़ी वगैरह लानी होती है और बाकी सारी चीज़ें कुछ इस तरह की, सफाई वगैरह, कपड़े धोने, तो ये मेरा काम नहीं है, बल्कि फिर भी कभी कभी बीच में हाथ बटा देता हूँ। और पिछली वीडियो में आपको पता है कि मेरे साथ आदिल था, तो इस वीडियो में आज मेरे साथ मेरा एक और कज़न है, अली हमज़ा नाम है इसका। तो आज मैंने से कहा कि जी चलो, ये आया हुआ था तो मैंने कहा चलो इसके साथ आज ब्लॉग बना लेते हैं। मैंने कहा थोड़ा सा ये भी वीडियो में ऐड हो जाएगा ताकि इसको भी इल्म हो के वीडियो में ऐड होना कितना अच्छा लगता है, मज़ा आता है या नहीं आता। मज़ा आता है। और सुनाएं आप सब, कमेंट कीजिएगा मुझे कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही हैं। कि वीडियोस तो नहीं, सॉरी, जो पिछली वीडियो मैंने व्लॉग जो बनाया पिछला, वो आपको कैसा लगा है। और ये भी मुझे बताइएगा कमेंट करके कि आपको मैंने जो पूछा था आपसे कि मैं कैसी वीडियोस बनाऊं, और जो मैंने सीरीज़ एक स्टार्ट की थी, खौफनाक टाइप सीरीज़ जो थी, वो जो है वो आपको कैसी लगी। अगर आपको वो अच्छी लगी है तो मैं उसको कंटिन्यू करूँगा सीरीज़ को, तो अगर आपको अच्छी नहीं लगी तो मैं उसे फिर कंटिन्यू नहीं करूँगा। आज संडे का दिन है और मेरे साथ अली हमज़ा भाई हैं। अली हमज़ा भाई जो ये हैं, ये लाहौर में रहते हैं, तो आ जाए मेरे पास। हाँ, और ये बहुत बड़े टिकटॉकर हैं। टिकटॉकर, हाँ जी भाई, हाँ टिकटॉकर। ये टिकटॉक बनाते हैं और आजकल बैन हुआ है, और आजकल इनकी अनबैन हो गया, जो इनकी शक्ल है ना वो देखने वाली होती है। जब ये बैन हुआ था ना, इनकी शक्ल बहुत अजीब सी बन गई थी। मेंशन करूँगा और उसको लाइक भी करना और कमेंट भी तो करना, और उसको फॉलो भी मुझे करना। इसको फॉलो कीजिएगा यार, ये बहुत अच्छा क्या कहते हैं टिकटॉकर है, तो देखिएगा इसकी वीडियोस अच्छी होती हैं। वैसे मैं भी कभी कभार देखता हूँ, भाईजान अपने कहते हैं व्हाट्सएप पे स्टेटस लगाते हैं, तो वहीं पे मैं देखता होता हूँ। अच्छा अली हमज़ा भाई, जी भाई, आप अपने बारे में कुछ बताएं हमें। मेरे जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, सारे फॉलोअर्स हैं, वो आपको जानना चाहेंगे कि आप क्या करते हैं। सबका ठीक है आप। और ये मेरा कज़न है, खाला का बेटा है, बड़ी खाला है मेरी, इनका बेटा है, बिलाल नाम है इसका। और मैं लाहौर से आया हूँ। ये भी मेरी खाला का बेटा है, ये इसकी खाला का ही बेटा हूँ। लाहौर में रहता हूँ मैं, लाहौर से थोड़ा सा गया शरफपुर शरीफ, वहाँ पे रहता हूँ। और अभी तो मैं इधर आया था, मैं अपनी आइज़ का इधर ट्रीटमेंट करवा रहा हूँ डॉक्टर से। इधर है KRL हॉस्पिटल इस्लामाबाद में। तो आप सब दुआ करिएगा कि मेरी आंख जल्दी से ठीक हो जाए इंशाल्लाह। इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह। और ये भाई बिलाल बहुत अच्छी वीडियो बनाते हैं, इसको लाइक भी किया करें, कमेंट भी किया करें इसकी, और सब्सक्राइब भी किया करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम बाहर आए हुए हैं, बहुत अच्छा मौसम बना हुआ है इधर इस्लामाबाद में। बिलाल भाई के साथ बाहर आया हूँ। ये आपको पीछे दरख्त नज़र आ रहा होगा, लास्ट टाइम मैंने वही वीडियो बनाई थी। ये नज़र आ रहा है आपको, वो सेंटर में, लेकिन इस सेंटर में नहीं, अब साइड पे हो गया। हाँ, ये साइड पे आप, ये इस जगह पे मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाई थी। अक्सर मेरा जो प्लेटफॉर्म है ना, यही वाला है, इसी जगह पे मैं वीडियो अपनी बनाता हूँ। आगे पीछे जाने को दिल नहीं करता। और मज़ीद ये कि टाइम भी इतना ख़ास मैं कि नहीं होता। संडे का संडे एक दिन होता है सिर्फ। लास्ट पीछे तो जो मैंने वीडियो बनाई थी, उसमें तो वैसे मेरी सेहत भी ठीक नहीं थी, वीक था मैं थोड़ा सा। अभी कुछ बेहतर हुआ हूँ,
अभी इंशाल्लाह मैंने जाना है कुछ टाइम बाद, कटिंग वगैरह करवाऊँगा। तो मैंने कहा पहले ही ब्लॉग बना लेते हैं। एक ये वाली मैं कि मेरा जो लुक है ना ये भी आनी चाहिए ना बीच में। और इंशाल्लाह ताला फिर नेक्स्ट जो वीडियो मेरी बनेगी उसमें आप देखिएगा कि मेरी कैसी लुक है। अभी तो मेरे बाल बिखरे में हैं काफ़ी सारे। गाइस आपको पता है कि बहुत मेहनत लगती है ये वीडियो बनाने पे, तो काइंडली आपसे रिक्वेस्ट है कि लाइक भी किया करें, हाँ लाइक किया करें, कमेंट भी किया करें, शेयर किया करें, बहुत सब्सक्राइब कर दिया करें मेरा चैनल, और मुझे कमेंट करके बताया करें, सजेस्ट करते रहा करें कि यार मैं कैसी वीडियोस बनाऊं। और लास्ट टाइम मैंने अपना एक वाक़या आपको सुनाया था जो मेरे साथ हुआ। तो हमजा भाई कहते हैं कि यार मैंने जब वीडियो आपकी देखी तो उसमें मैंने ये कहता है कि मुझे मज़ा तो आया पर मुझे डर बड़ा लगा। कहता है यार उस दिन ना जिस दिन मैंने वीडियो बनाई थी, इसने मेरी देखी वीडियो, मुझे कहता है यार अब मैं आऊँगा ना तुम्हारे घर तो मैंने कभी पानी नहीं लेने जाना। मैंने कहा यार कुछ नहीं होता, पानी तो दिन को लेके आया करी, अगर टाइम से आ जाएगी मगर के बाद ना जाए ना। ट्यूबवेल पे जाता हूँ पानी लेने, मुझे पता नहीं था ये भी वाक़या होंगे अंदर। अभी बिलाल भाई ने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था, मैंने देखा, मैंने कमेंट भी किया कि भाई अब मैं नहीं जाऊँगा उधर। अच्छा तो गाइस, और आप मेरा चैनल जो है ना वो सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और मेरी वीडियोस को शेयर भी करते रहा करें। और काइंडली ये कोशिश लाजमी करें कि मुझे सजेस्ट करें, कमेंट में ना सजेस्ट कर दिया करें कि यार मैं कैसी वीडियोस बनाऊं, किस रिलेटेड वीडियोस बनाऊं। अभी आपको पता ही है कि मैं वर्कशॉप पे काम करता हूं, मेरी गाड़ियों की दुकान है। तो मेरा एक इरादा ये भी है कि मैं अपनी ना मैं कि जो इंजन वगैरह खोलूँ या जो भी काम करूँ उसका मैं ना आपको वीडियोस उसकी मैं के दिखाया करूँ। बहरहाल तो ये है कि जब काम करते हैं बिलाल भाई, अगर आपको पसंद है तो आप कमेंट में बताएं कि ये ऐसी वीडियो बना के शेयर करें, तो फिर अगली वीडियो हम ऐसे ही शेयर करेंगे इंशाल्लाह। बिलाल भाई बना के शेयर करेंगे। बस अभी मैंने इंशाल्लाह ताला ट्राइपॉड लेना है, यही मिलेगा इंशाल्लाह अब मैंने ट्राइपॉड लेना है एक। तो ट्राइपॉड लेके तो फिर ये है कि मैं अपनी वर्कशॉप पे ले जाऊंगा ट्राइपॉड और वहीं पे वीडियोस बनाया करूँगा। जो मैं काम करूँगा वो इंशाल्लाह ताला आपको और मेरे व्यूअर्स जो मैं कि आप सबको वो मैं दिखाया करूँगा इंशाल्लाह ताला। और आपको मज़ा भी आएगा देखने का। हाँ मज़ा तो वाकई बहुत आता है, क्योंकि मैं भी अक्सर वीडियोस देखता हूँ, क्योंकि मेरी ये फील्ड है और मुझे बहुत मज़ा आता है जब मैं देखता हूँ कि वीडियोस लोग बना रहे होते हैं, बड़े मज़े की वीडियोस लगती हैं। और कमेंट में बताया भी करें कि वीडियो कैसी बनाएं। अगर अक्सर लोगों को वीडियो पसंद नहीं आती, वो मतलब कि हम ऐसी बना देते हैं, लोगों को पसंद नहीं आती, फिर अपनी राय दें कमेंट में कि हम कैसी वीडियो बनाएं, फिर बिलाल भाई वैसी वीडियो बनाएंगे आप जैसे बताएंगे उनको। कोशिश मैं कोशिश अपनी भरपूर करूँगा कि आप जैसी कहें मुझे मैं वैसी वीडियो बनाऊँ। चलें फिर ठीक है दोस्तों, इंशाल्लाह ताला मिलते हैं फिर एक ब्रेक के बाद। इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।